સુરતના વરાછા વિસ્તારમાંથી નકલી તમાકુ બનાવતું મોટું કૌભાંડ બહાર આવ્યું છે ડીસીબી ઝોન એકની ટીમે ગુપ્ત બાતમીના આધારે રેડ કરી અને નકલી તમાકુ બનાવતું કારખાનું ઝડપી પાડ્યું હતું દરોડા દરમિયાન મોટા પાયે નકલી તમાકુ અને પેકિંગ માટેના મશીનો મળી આવ્યા હતા કારખાનામાંથી બાગબન બ્રાન્ડના નકલી તમાકુનો મોટો જથ્થો મળી આવ્યો હતો બ્રાન્ડેડ બાગબન તમાકુનું ડુપ્લિકેશન કરવામાં આવતું હતું ડુપ્લિકેટ તમાકુનો જથ્થો અને તમાકુ બનાવવાનું મશીન પણ કબજે કરવામાં આવ્યું છે एलसीबी की टीम में बे पॉइंट तेर लाख ना मुद्दा मल कब्जे कर आरोपी हर्षद काछड़िया की धरपकड़ कर वु तपास हाथ धरी है वराछा विस्तार में से डुप्लीकेट बागबान टोबैको बनाने की पूरी कारखाना को जोन की एलसीबी ने धर पकड़ किया है आ, ये जो आरोपी है उसका नाम है हर्षद दलसुख भाई काछड़िया और ये पिछले 20-22 दिन से यहाँ डुप्लीकेट तंबाकू का जो पड़ी की है वो बागवान टोबैको का पैकेट लूज़ तंबाकू छोटी लूज तंबाकू और तंबाकू बनाने की जो मशीन है उसके वेइंग स्केल है और बाकी सारी चीज़ों को मिला के कुल मुद्दा माल की कीमत दो लाख तेरह हजार सात तो सौ पचास रुपये की डुप्लीकेट चीज़ें बरामद की हैं इसमें हमने वराचा पुलिस स्टेशन में कॉपीराइट एक्ट के तहत एक केस रजिस्टर किया है जो आरोपी है वो पहले भी कॉपीराइट के केस में फँस चुका है और अभी ये उसके पहले सरथाना पुलिस स्टेशन में जुगाड़ धारा कलम चार पाँच के तहत भी इसके खिलाफ में एफ दर्ज हुआ है सहदेव सिंह हरी सिंह और करण सिंह बुराना इन्होंने बहुत अच्छा काम करके वराचा पुलिस स्टेशन में इसके खिलाफ में एफ दर्ज की टोटल आरोपी एक ही है